ड्राई कफ हो, ब्रोंकाइटिस हो या जमा हुआ पुराने से पुराना म्यूकस हो या फिर साइनसाइटिस, सभी को हम जड़ से ख़त्म कर सकते हैं सिर्फ एक मैजिकल ड्रिंक से। ट्रस्ट मी, एक ऐसी ड्रिंक है जिससे आप ये सब आपकी दिक्कतें तुरंत ख़त्म कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसको बनाने का तरीका। आप एक प्याज, एक लेमन और 2 इंच अदरक को स्लाइस में काट लें। फिर 2 लीटर पानी में 3 लहसुन की कलियां और 2 स्टिक दालचीनी डालकर बॉईल करें जब तक इसकी क्वांटिटी हाफ ना हो जाए। इसको 1 टेबल स्पून हनी डालकर गुनगुना करके पिएं। देखना आप इन सभी परेशानी से कैसे छुटकारा पाएंगे। मैं डॉक्टर सना, आपकी हेल्थ एक्सपर्ट। ऐसे ही हेल्थ से जुड़े हेल्पफुल टिप्स के लिए मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।